पर हमला किया और पलक झपकते ही उसे निगल लिया। भाई की चीख जंगल में गूंज उठी। वो अकेला रह गया, बेसहारा, बेताकत। डर और दुख ने उसका साथ पकड़ लिया। उसके हाथ से कुल्हाड़ी छूट गई और उम्मीद भी। रोते हुए वो गांव भागा, लोगों को बुलाया, अपनी बहन को बचाने के लिए आखिरी कोशिश। गांव वालों का गुस्सा भड़क उठा। सब मिलकर जंगल गए और अजगर से जंग की। आखिरकार अजगर हार गया। अजगर का पेट काटा गया, लेकिन जो मिला वो जिंदगी नहीं थी, सिर्फ एक बेजान जिस्म और भाई का टूटा हुआ दिल। गांव वालों ने बहन को मिट्टी दी, फूलों से सजाया और भाई चुपचाप उस मिट्टी के पास बैठ गया। कुछ कहानियां कभी पूरी नहीं होती।